और ये वाला दूर का व्यू है जो किन्ड्रेम वाटरफॉल का है, जो 12 किलोमीटर है लगभग, शायद चेरा से। बहुत सुंदर लग रहा था, तो हम लोग ने गाड़ी रुकवाई और फ़ोटो खींचा। और पास वाला व्यू ऐसा दिखता है, जहाँ पे व्यू पॉइंट है और बहुत सारे स्टॉल्स लगे हैं, चाय मैगी एंड ऑल आपको मिल जाएगा वहाँ पे। और एक बंदा भी गाना गाता है आपको एंटरटेन करने के लिए। और मैं यहाँ पे चाय पी रही थी, अच्छा था चाय वैसे।